बंद भी ऐसे कर सकते हैं। ये इसमें डोर एंड डोर है, फीचर है एक, ये फिर अंदर भी है। अगर आप इसको खोलेंगे तो इसके अंदर ये भी है, और उसमें ये हाइड एंड फ्रेश जैसा कुछ लिखा हुआ है, पता नहीं क्या है। और ये फ्रेश बैलेंस फ्रूट वेजिटेबल, और ये मॉइस्ट बैलेंस स्क्रिप्चर। अब हम चलते हैं इसके वाटर डिस्पेंसर के साथ। इसमें हम फ्रीजर का कंट्रोल वो कर सकते हैं, इससे हम बढ़ा भी सकते हैं और फ्रिज का भी ऐसे कम कर सकते हैं। पैर में दर्द हो रहा है? नहीं और ये डिस्पेंसर है, इसको दबाते हैं यहाँ से पानी निकलने लगेगा। और अगर हम वाटर पे करेंगे तो यहाँ से वाटर निकलेगा, अगर हम क्यूब दबाएंगे तो यहाँ से क्यूब जाएंगे, और अगर हम क्रश करेंगे तो यहाँ से क्रश्ड क्यूब जाएंगे। और ये हम फ्रीजर को लॉक और अनलॉक भी कर सकते हैं। खाली में मत चलाओ, कभी गड़बड़ हो जाए और पन्नी वैसी लगी हुई उसमें, काम हो जाएगा। क्या कर रहे हो? ये बंद कैसे होता है? ये बंद नहीं होता। हमारा वाटर डिस्पेंसर, हमें यहाँ से पानी भरना पड़ेगा, फिर ये सारी चीज़ें आएंगी। और ये मल्टी एयर फ्लो, फ्रीजिंग जोन और एक और फ्रीजिंग जोन। और ये था हमारा आज का फ्रिज।